Hello student, good morning. Welcome to my Parshala YouTube channel. Hi, I am Barsha. पिला माने केमिति अच्छे सबू आज आम इंग्लिश बईर लेसन 1 पार्ट 2 रेन पोएम टाकू क्वेश्चन आंसर डिस्कसन करवा। नेक्स्ट वीडियो रे मु तुमको रेन पोएम टा पूरा भलो भाव में बुझे देइछि। वीडियोटी आरंभ करने पूर्व आम चैनल थिबा सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दिंतु। ता सहित पाखे थिबा बेल बटन रे क्लिक करी ऑल ऑप्शन टी क्लिक करंतु जहाँकि आपण को नुआ नुआ वीडियोस नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आपण पाइजिबे। पिला मान चलो आम एबे रेन चैप्टर टी स्टार्ट करिबा। देखो क्वेश्चन आंसर प्रथम से पचले कोन व्हाट इज द पोएम अबाउट। व्हाट इज द पोएम अबाउट एठारे से कहिछि जे पोएम रे कोन कहा विषय रे कुहा जाइछि। व्हाट इज पोएम अबाउट कोन लिखिबो तो पोएम इज अबाउट द रेन। एही पोएम टी कहा विषय रे कुहा जाइछि। एही पोएम टी रेन विषय रे कुहा जाइछि। द पोएम इज अबाउट रेन। द पोएम इज अबाउट द रेन। Where does it rain? Where does it rain? Say the place or thing. अच्छा से पचारे where does वर्षा केउठारे अछि। Say the place or thing. It rains all around. वर्षा केउठारे बरसुछि। वर्षा चारिआडे बरसुछि। It rains all around. It rains on the field, tree, umbrella, sheep, green grass and housetop. से प्रथम करी पचारे जे Where does it rain? वर्षा केउठारे बरसुछि। Where केउठारे does it rain? वर्षा केउठारे बरसुछि। Say the place or thing. से कहला place गुडी का कुह आउ thing गुडी का कुह। तो कौन कहबा हमें It rains all around. It rains all around. It rains on field. प्रथम कौन लिखिबा वर्षा चारिआडे बरसुछि। केउठारे पड़ियारे तापरे गछरे छतारे तापरे जहाजरे ग्रीन ग्रास माने सबुज घास मनरे एवं हाउस टॉप रे देछि बही मन गुडी तो आम आंसर कौन लिखिबा इट रेन्स ऑल अराउंड। इट रेन्स ऑन फील्ड ट्री अम्ब्रेला शीप ग्रीन ग्रास एंड हाउस टॉप। अच्छा तापरे 3 नंबर क्वेश्चन why does not it rain on the child poet। से कहछि why does not काहेकि वर्षा चाइल्ड बा पोएट ले से पिलाटी ऊपर बा कोन लेखक ऊपर काहेकि बरसु नाही। कारण कोन लेखक बा से पिलाटी कोन अछि छता तळे अछि कोन अछि छता तळे अछि सेथि पई कोन ताको बरसु नाही। तो कोन लिखिबा हमें इट डज नॉट रेन। इट डज नॉट रेन ऑन द चाइल्ड एंड पोएट। इट डज नॉट रेन ऑन द चाइल्ड पोएट because the child is under the umbrella. Because the child or the poet under the umbrella. Then number 4 number question how many times rain is used in the poem। how many times पिला माने how many times rain is used in the poem। how many times first तापरे second तापरे third फोर्थ माने केते टाइम्स है फोर्थ टाइम माने 4 थर। हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम। हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड 4 टाइम्स इन द पोएम। कौन लिखिबा पिला माने से क्वेश्चन पचाछि केते थर वर्षा पोएम रे व्यवहार हेछि। एही रेन वाटर बा एही वर्षा शब्दटी केते थर 4 थर। रेन इज used 4 times in the poem। rain is used 4 times in the poem। गोटे दीटा तीनटा चारटा देखल नहीं। तापरे देखो 5 नंबर क्वेश्चन who is me in the poem। who is me मी माने देख मी पिला नेट कोड अछि but not upon me। एठी जो लास्ट वाट अछि मी बोली लास्ट वाट अछि से कहला who is me in the poem। एठी लास्ट है but not upon me। एठी अर्थ कौन मो ऊपर बरसु नाही माने ठीक है से पिलाटी ऊपर बरसु नाही आउ कौन पोएट ऊपर पोएट माने लेखक ऊपर बरसु नाही। तो कौन लिखिबा me in the poem is the child or the poet। me in the poem is the child or the poet माने गोटे कौन पिलाटी ऊपर बरसु नाही कि कौन लेखक ऊपर बरसु नाही। पिला माने पुणी थरे बुझौची व्हाट इज द पोएम अबाउट। पोएम रे वर्षा विषय कौन कह एथि कहा विषय कहि पोएम डा कहा विषय व्हाट इज द पोएम अबाउट। एही गीतटी एही पोएम डी कहा विषय कह जाइछि। द पोएम इज अबाउट द रेन वर्षा विषय कह जाइछि। सेकंड क्वेश्चन से पचाछि व्हेयर डज इट रेन।
से द प्लेस और थिंग वेयर डज इट रेन वर्षा केउठारे बरसुची से द प्लेस और थिंग से स्थान गुड़िकर नाम आउ कौन से जिनिस गुड़िकर नाम कह तो कौन लिखा आम इट रेन्स ऑल अराउंड इट रेन्स ऑल अराउंड वर्षा चतुर्पार्श्व बरसुची कोठी कोठी बरसुची फील्ड रे ट्री रे अम्ब्रेला रे तापरे शिप रे ग्रीन ग्रास रे एवं आउ गोटे हाउस टॉप रे तो कौन कहबा द रेन्स ऑल अराउंड इट रेन्स ऑन फील्ड ट्री अम्ब्रेला शिप ग्रीन ग्रास एंड हाउस टॉप तापर आसला 3 नंबर व्हाई डज नॉट इट रेन ऑन द चाइल्ड पोएट एठारे लेखक उपरे आउ कौन यही पिलाटी उपरे वर्षा कहीं बरसु ना कारण कौन लेखक आउ से पिलाटी कौट अच्छा छता उपरे अच्छा माने छता भितर अच्छा से कौन वर्षा बरसु ना लिखा इट डज नॉट रेन ऑन द चाइल्ड पोएट बिकॉज द चाइल्ड और द पोएट इन अंडर द अम्ब्रेला कारण पिलाटी बा लेखकटी कहीं अच्छी छता तले अच्छा से वर्षा बरसु ना हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम केते समय है रेन एठी व्यवहार होती रेन वर्ड टी केते समय द रेन इज यूज्ड 4 टाइम्स केते समय 4 थर व्यवहार होती हु इज मी इन द पोएम यही पोएम रे मी र अर्थ कौन हु इज मी एठे मी जो कह जाए क्या कह जाए द मी इन द पोएम इन द चाइल्ड और द पोएट कौन लिखा मी इन द पोएम इज द चाइल्ड और द पोएट पिला माने देख मु तुम गोटे क्वेश्चन आंसर टे आनी टिके देखी दियो देख पिला माने रेन रे कही ना तुम रेन सेक्शन 1 रो व्हाट इज द पोएम अबाउट द पोएम इज अबाउट द रेन where does it rain say the place thing it rains all around it on the field tree umbrella sheep green grass and the house top पिला ने तुम भल से टिके मु तो बुझी देइचे भल से टी तुम स्क्रीनशॉट नै जो हैला देख पिलाने एबे सेक्शन 2 तो हेगलानी सेक्शन 3 को देख से कहला पोस्ट रीडिंग एटा पढ़िया पे के सरकार ने सेक्शन 3 देख से कहला राइट द करेक्ट अल्टरनेटिव टू कंप्लीट द सेंटेंस से कहला जे एमसीक्यू देछि एटा तुम राइट सेंटेंस लिखिया पे रेन इज रेनिंग ऑन वर्षा बरसुची ऑन कहा उपरे फील्ड पड़िया उपरे ट्री गछ उपरे रिभर नदी उपरे द मेन इन द शिप जहाज रे थिबा मनीष मानक उपरे कहा ऊपर बरसुची आंसर हब रिभर आंसर हब रिभर हब द रेन इज रेनिंग ऑन द रिभर लिखब एठी रिभर रेन ड्रॉप्स डू नॉट फॉल ऑन रेन ड्रॉप्स कहा ऊपर पड़ू नहीं अम्ब्रेला छता उपरे हाउस टॉप माने घरर छात उपरे द पोएट एंड चाइल्ड माने पोएट लेखक किंबा से शिशु उपरे ग्रीन ग्रास माने सबज घास उपरे कहा ऊपर पड़ू नहीं द रेन ड्रॉप्स डू नॉट फॉल ऑन द पोएट चाइल्ड डू नॉट फॉल ऑन द पोएट एंड द चाइल्ड तापर से कहि पिला देख लिस्टेड बिलो आर सम वर्ड्स पुट देम अंडर 2 स्टांजा से कौन गला लिस्टेड बिलो द सम वर्ड्स किछि एठी कौन लिस्ट करके किछि बिलो माने तळे कौन दिया किछि वर्ड दिया जाइछि से गला पुट देम अंडर 2 स्टांजा कौन गोटे फर्स्ट स्टांजा सिक्स स्टांजा सेकंड फर्स्ट स्टांजा 1 स्टांजा 2 रे स्टांजा 1 और स्टांजा 2 रे से कहिछि जे तमे कौन टॉप ट्रीज ग्रास अम्ब्रेला शिप्स को वाटा कोड यूज अब अच्छा प्रथम स्टांजा रे हम देखिबा प्रथम स्टांजा रे कौन कौन अछि प्रथम स्टांजा रे फील्ड फील्ड प्रथम स्टांजा रे कौन अछि ट्री होछि फर्स्ट स्टांजा देन ग्रीन ग्रास होछि सेकंड स्टांजा अम्ब्रेला सेकंड स्टांजा शिप्स शिप्स कोडा फर्स्ट स्टांजा सी फर्स्ट स्टांजा बुझला पिला माने ट्री होछि फर्स्ट स्टांजा ग्रास होछि सेकंड स्टांजा अम्ब्रेला होछि फर्स्ट स्टांजा शिप होछि फर्स्ट स्टांजा सी होछि फर्स्ट स्टांजा बुझला फर्स्ट स्टांजा जोड़ा जोड़ा अछि से लिखिबो सेकंड स्टांजा जोड़ा अछि से लिखिबो पुणी देखो सेक्शन 4 को से कहला योर टीचर विल रीड अलाउड सम ऑफ द वर्ड्स लिस्टेड बिलो टिक द वर्ड्स विथ योर
टीचर रीड्स अलाउड से कौन कहला तुमको तुमर शिक्षक पढ़ा को निजे पढ़े और कौन बड़ पाठे पढ़े सम ऑफ द वर्ड्स लिस्टेड बिलो किसी लिस्ट है वर्ड्स किसी ओडिया किसी इंग्लीश रे किसी वर्ड गुड़िक देती तुमको कौन तुम निजर शिक्षक जदि बड़ पाठे पढ़े तुम से सब गुड़िक ठीक मार जमी मनोरम कहूँ पिला माने ग्रास माने कौन मार ग्रास रे ठीक मार मु कहि अपन माने अपन रे टिक मार मु कहि अम्ब्रेला तापरे अम्ब्रेला टिक मार कहि ग्रीन ग्रीन रे टिक तापरे हाउस हाउस रे टिक मार तापरे फील्ड फील्ड रे टिक मार कहि सी पहले सी रे टिक मार कहि रेन पहले रेन रे टिक मार तापरे कहि शिप्स माने शिप्स रे टिक मार बुझिला तापर देख बी कहि सेक्शन 4 रो योर टीचर विल रीड अलाउड द सेकंड स्टांजा यू लिसन टू हिम एंड फिल इन द ब्लैंक्स से कहला तुमर टीचर कौन करेंगे रीड करेंगे माने पढ़े बहुत बड़ पार्ट पढ़े सेकेंड स्टांजा को पढ़े तुम्हें शुणिकी से गुड़िक लेख द रेन ऑन द ग्रीन ग्रास एंड रेनिंग ऑन द ट्री ये रेन ऑन द ग्रीन ग्रास रे कौन लिख ग्रीन ग्रास लिख कौन लिख ग्रीन ग्रास लिख एंड रेन ऑन द ट्री रेन ऑन द ट्री लिख देन रेन ऑन द ट्री लिख एंड रेन ऑन द हाउस टॉप एंड रेन ऑन द हाउस टॉप लिख देन तापर आसला बट नॉट अपन मी बोली लिख बुझला बुझला ये भलसे तापर देख सेक्शन 5 टा से कौन कही सेक्शन 5 देख से कौन कहला गिवन बिलो आर सम वर्ड्स देयर आर वर्ड्स हाइडिंग इनसाइड ईच ऑफ दिस वर्ड्स कहला तो किसी वर्ड दिया जाइए से कही देयर आर वर्ड्स हाइडिंग माने लुचायित अवस्था अच्छी इनसाइड माने भितर लुचायित अवस्था अच्छी प्रत्येक वर्ड किसी लुचायित अवस्था किसी वर्ड गुड़िक अच्छी यू कैन गेट सेपरेटिंग द लेटर से लेटर गुड़ी को सेपरेट कर माने कौन अलग कर एवं इंटू टू और बाय चेंजिंग देयर प्लेस से स्थान परिवर्तन करी किसी गोटे नुआ वर्ड गुड़िक प्रस्तुति कर नुआ वर्ड गुड़िक तैयारी कर जेमिति द लास्ट वन इज डन फॉर यू जमती से लास्ट आमको से कर दी रेन रे केमती अच्छी लुचित अवस्था रेन बदल कौन लिखाई इन इन लिखाई से ये टॉप रे कौन हम TOP टॉप रे TO2 कौन हम TO2 TO2 अच्छे 2 लुचित अवस्था सेमती एठी कौन हम ऑन रे नो NO नो तापर THE द रे कौन हम HE ही एठी कौन सब लुचित अवस्था वर्ड गुड़िक अच्छी बुझला पिलाने तापर देख सेक्शन 6 रे इन ग्रीन ग्रास द वर्ड ग्रीन डिस्क्राइब ग्रास अच्छा ये कौन कही सेक्शन सी रे कही इन ए ग्रीन ग्रास माने कौन सबुजिमा भरा घास बा सबुजिमा घास द वर्ड ग्रीन अर्थ सबुज कौन कर ग्रास को माने सबुज घास को कौन डिस्क्राइब करी और टेल्स अबाउट ग्रास माने ग्रास विषय किसी कही गिवन बिलो अंडर ए आर सम सच डिस्क्राइबिंग वर्ड्स फास्टली मैच देम with the word under B से कही जमती कौन ग्रीन ग्रास को अटैच कले बोले डिस्क्राइब ग्रास गोटे वर्ड होती से परी भाव एमती वर्ड गुड़िक आम खोजा कौन हम देख बिग हाउस तापरे ब्लैक अम्ब्रेला तापरे ग्रीन कौन हम टाल सॉरी बिग हाउस ब्लैक अम्ब्रेला टाल ट्री लंबा गछ ग्रीन फील्ड सबुजिमा भरा फील्ड माने कौन सबुजिमा भरा पड़िया बिग हाउस ब्लैक अम्ब्रेला टाल ट्री ग्रीन फील्ड पुणी से कहला जेपरी भाव राइट 4 सेंटेंस यूजिंग द वर्ड्स मैच्ड जमती मैच कले फर्स्ट मैच से कौन दिखला जे द हाउस इज बिग से परी हमें कौन लिखिबा द हाउस इज बिग से परी हमें कौन लिखिबा द ट्री
The tree is tall. The tree is tall. The tree is tall. The tree is tall. तापर थर्ड रे कौन हबो? The field is green. The field is green. The field is green है ला. The tree is tall. The field is green. तापर कौन रहिला? The umbrella is black. कौन हबो? The umbrella is black. The umbrella is black. बुझला हला? The tree is tall. The field is green. The umbrella is black. हे गला? बुझा बला ना सेक्शन 6 टा?